अस्सलाम वालेकुम गाइस, जैसा कि आप जानते हैं मैं हूं कबीर अली सोलंकी। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड माय न्यू व्लॉग। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल टेल यू, मैं आपको दिखाने वाला हूं आज हमारे गांव की खूबसूरती, वो भी सुबह सुबह। तो बिना समय गंवाए व्लॉग को करते हैं स्टार्ट, बाद में बातें करते हैं कि व्लॉग कैसा लगा आपको। चलिए नज़ारे देखते हैं। तो कैसा रहा व्लॉग? उम्मीद है कि व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर कर देना। मज़ीद ऐसे व्लॉग्स देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो और मिलते हैं अगले व्लॉग में इंशाल्लाह। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।